अगर वो पत्थर इधर लग गया ना तो मेरा विश पूरा हो जाएगा। हो लगा। और कितना फेंकते रहो। किट्टू, हाँ सुन ना, वैसे सोचा कि इधर ऐसे पत्थर फेंकते फेंकते क्या करेंगे, इसका हम लोग अपने नाना का नारियल का खेत चलते हैं। चल ठीक है चल। नानी नानी सुनो ना, बोलो बेटा। नाना का बगान जाए क्या? कहाँ? नारियल लाला। किसका साथ जा रहा? ना किट्टू के साथ। नहीं जाओ वहाँ पर दूसरा रास्ता है। नानी कोई भूत नहीं लगता है। पेड़ में। नानी वहाँ कोई भूत नहीं लगता। हाँ, नाना और किट्टू जा रहे हैं, नानी नहीं है क्या? जाओ बढ़िया से खाना। ठीक है ना, चलो। नानी नानी नानी, हम नारियल का बगान जाए देखने। किसके साथ जा रहा है? हम डुग्गू के साथ। डुग्गू के साथ? जाओ जल्दी है। ठीक। डुग्गू, मुझे नानी परमिशन दे दी, मुझे भी दे दी। चलो। नाना बताया इतना लंबा है ना। इसको देखते रहो, नहीं तो मैं जा रहा हूँ। चल जल्दी, हमें खेत के लिए लेट हो रहे हैं। चल देखते हैं। ए देख, आ गया बगान। चल जल्दी। देखो ना, देखो कितनी सुंदर है, लेकिन मेरा काम भी चल रहा है, यहाँ पे सांप भी रहता है। ठीक है। सुनिए ना, हम लोग को भी नारियल लेना है। इज इट? हम लोग को मिल जाएगा तो कितना अच्छा लगेगा ना। हाँ। वाओ, कितना सुंदर है। से कितना छोटा है ना। एक गिनते हैं ये कितना पेड़ है, उसके बाद घर जाते हैं। 1 2